साथियों, आप सुन रहे हैं सीएमएस कम्युनिटी रेडियो 90.4 मेगाहर्ट्ज पर। और साथियों, एक बार फिर कार्यक्रम सेहत की बात डॉक्टर के साथ लेकर हाजिर हैं हम। और आज इस कार्यक्रम को लेकर मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त हर्ष। और साथियों, आज हमारे साथ हैं डॉक्टर उत्कर्ष बंसल। आप एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं इंडियन एकेडमिक्स ऑफ पेडियाट्रिक लखनऊ और एसोसिएट प्रोफेसर हैं हिंद मेडिकल कॉलेज में। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद हर्ष जी। और आज स्वास्थ्य के बारे में बहुत सारी बातें लेकर हम डॉक्टर साहब से चर्चा करेंगे। मौसम बदल रहा है, बड़ी गुलाबी गुलाबी सी सर्दी आने वाली है, यूं कहीं शाम को आ जाती है। डॉक्टर साहब, मौसम बदल रहा है, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे इस मौसम में, हालांकि लोग इसे गुलाबी मौसम कहते हैं, लेकिन डॉक्टर्स इसे क्या कहते हैं और किस तरह से अपना ध्यान रखना चाहिए? सभी श्रोताओं को नमस्कार। और ये मौसम, गुलाबी मौसम जैसे सबके लिए है, वैसे चिकित्सा विभाग के लिए भी है, क्योंकि इस समय बहुत सारी बीमारियां होती हैं और हम लोगों के पास कई बीमारियों के मरीज आते हैं, क्योंकि लोग इस मौसम को समझ नहीं पाते हैं और मौसम के बदलाव के संग खुद को बदलते नहीं हैं। तो इस वजह से कई बीमारियां आ जाती हैं। और इस साल वैसे भी बारिश बहुत ज्यादा हुई है, देर तक हुई है, तो हम लोगों को उम्मीद है कि अभी जो बीमारी बारिशों में होती हैं वो भी इन सर्दियों में कुछ समय तक जारी रहेंगी। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर बात करें कि जैसे आपने कहा जुकाम का वायरस तो फैला ही हुआ है। जुकाम एक ऐसी चीज है जिसे लोग आमतौर पर बड़ा लाइटली लेते हैं और घरेलू इलाज ही करते हैं और बहुत ज्यादा डॉक्टर के पास नहीं जाते। लेकिन ये जुकाम कब बिगड़ जाता है ये नहीं पता चलता। जुकाम के समय में ज्यादातर लोगों को नाक बहना, छींकें आना, हल्का बुखार, ये समस्याएं हो सकती हैं। ज्यादातर तौर पर यह आम जुकाम होता है, ये अपने आप कुछ समय में ठीक हो जाता है। 5 से 7 दिन वायरल बीमारियां कही जाती हैं कि अपने आप ठीक हो जाती हैं। अच्छा। उसके अंदर हमें ज्यादा दवाइयों की जरूरत भी नहीं होती है। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं कि एक बार डॉक्टर को दिखाया और वही पर्चा बार बार हर बीमारी में ले लेते हैं। अच्छा, वो नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि कभी हो सकता है आपको जुकाम नॉर्मल वाला ना रहा हो और डॉक्टर साहब ने कुछ ऐसी दवाई लिखी हो जो कि जरूरत ही नहीं थी जी। लेकिन हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जुकाम के ही कवर में स्वाइन फ्लू आता है। अच्छा, स्वाइन फ्लू में जुकाम के समय में बुखार ज्यादा तेज होगा, हाथ पैर में दर्द होगा और मरीज को सांस लेने में तकलीफ भी महसूस हो सकती है। उसको बिस्तर से उठने का मन नहीं करेगा। अच्छा, चेहरा लाल हो सकता है। अगर ज्यादा तबीयत खराब लग रही है तो जरूर डॉक्टर को दिखा लें, क्योंकि अगर ये स्वाइन फ्लू है तो ये आपको नुकसान कर सकता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये कैसे पता चलेगा, मतलब कि जुकाम है या स्वाइन फ्लू है? ये तो डॉक्टर ही बताएगा या कोई जांच होती है इसके लिए? इसके लिए जांच होती है। डॉक्टर आपको जांच लिखेंगे, फिर एक नाक का पानी लिया जाता है जिससे स्वाइन फ्लू की जांच की जाती है। अच्छा, बड़ी बात यह है कि स्वाइन फ्लू ज्यादा परेशान छोटे बच्चों, ज्यादा उम्र के लोग या जिनके फेफड़ों में कोई परेशानी पहले से है उनको ज्यादा करता है। अच्छा, नॉर्मल लोगों को स्वाइन फ्लू भी उतना ज्यादा परेशान नहीं कर सकता है। इसकी वजह से अफरा तफरी ज्यादा मचती है। अच्छा, तो अगर आपको स्वाइन फ्लू भी निकल के आता है तो उसके लिए जो इलाज दिया जाए वो लें, घर पे रहें ताकि आप ज्यादा लोगों को फैला ना सकें, और कोशिश करें थोड़ा गर्म पानी या गर्म पेय पदार्थ लेते रहें, पानी ज्यादा पिएं। और जुकाम या स्वाइन फ्लू को फैलने से रोकने के लिए सबसे अच्छा और कारगर तरीका है हाथ धोना। अच्छा, हाथ धोना। हाँ, अगर आप अच्छे से हाथ धोते हैं, अपने बच्चों में भी आदत डालिए, साबुन पानी से सफाई से हाथ धोएं और हमारी भारतीय पद्धति का पालन करें। लोगों से मिले तो नमस्ते करें। अच्छा, हाथ मिलाने से स्वाइन फ्लू ज्यादा फैलता है। अच्छा, देखिए श्रोता भाइयों, बड़ी महत्वपूर्ण बात डॉक्टर साहब ने बताई है कि हाथ धोएं और हाथ धोने की आदत डालें, हाथों को साफ रखें और नमस्कार करें, हाथ ना मिलाएं, या आदाब करें, हाथ ना मिलाएं, क्योंकि हाथ मिलाने से स्वाइन फ्लू फैलता है। अच्छा डॉक्टर साहब, कुछ लोग कहते हैं कि भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाने से भी स्वाइन फ्लू का खतरा बढ़ जाता है, कुछ ऐसा भी है? क्योंकि जुकाम या स्वाइन फ्लू ये सांस से फैलने वाली बीमारी है, तो कोई अगर भीड़ भाड़ के इलाके में मरीज है वो छींकेगा तो वो जितने भी आसपास के लोग हैं उन तक खतरा जाएगा। अच्छा, तो वो उतना सीवियर हो सकता है कि मतलब दूसरे को भी स्वाइन फ्लू हो जाएगा? जी, हो सकता है, लेकिन बात वही है कि आपके शरीर में कितनी रोगों से लड़ने की ताकत है। छोटे बच्चे या बुजुर्ग या जो बीमार हैं वो ज्यादा बीमार हो जाएंगे उस समय। अच्छा, कब स्वाइन फ्लू जानलेवा हो जाता है, या जिसको कहना चाहिए कि कब जिंदगी के लिए खतरा बन जाता है, ये एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है। स्वाइन फ्लू में 3 स्टेजेस होती हैं।
तो हम लोग स्टेज 3 के लिए कहते हैं कि ये जानलेवा हो सकता है। उसमें मरीज को सांस लेने में बहुत ज्यादा तकलीफ होने लगती है, बुखार तेज रहेगा, और ऐसे मरीज सांस लेने की तकलीफ की वजह से उनका होश कम होने लगता है, बेहोशी आने लगती है, हृदय पे भी असर आने लगता है। तो ये स्टेज ज्यादातर उन्हीं की आएगी जिनके फेफड़ों में पहले से खराबियां हैं, जैसे जो स्मोकर्स हैं, जिनको दमा की बीमारी है, निमोनिया है पहले से, ऐसे लोगों को ज्यादा परेशानी आती है। डॉक्टर साहब, बहुत सारे लोगों को जब जुकाम होता है या गले में खराश होती है तो एक शिकायत करते हैं कि कांटे चुभना गले में, कुछ भी निगलने की कोशिश करते हैं, तो पानी भी पीते हैं तो गले में कांटे चुभते हैं। ये क्या परेशानी है? ये फेरेंजाइटिस या टॉन्सिलाइटिस हो सकता है, ज्यादा संभावना टॉन्सिलाइटिस की होती है। ये भी एक बहुत ही आम बीमारी है जो शुरुआत ज्यादातर केसेस में वायरल ही होती है। अच्छा। और इसमें हमारे गले के अंदर एक ग्रंथि होती है जिसे टॉन्सिल बोलते हैं, जो बीमारियों को वहीं रोकने की कोशिश करती है। उसमें सूजन आ जाती है, उसकी वजह से दर्द होता है, खाने पीने में तकलीफ है, गले में आपको परेशानी होगी, आवाज में परिवर्तन आ सकता है। तो इसके लिए भी तरीका वही है, शुरुआत आप कोशिश करें थोड़े गर्म पेय ज्यादा लें, और एक बार डॉक्टरी सलाह जरूर ले लें, क्योंकि कभी कभी ये बैक्टीरियल बन जाता है। अच्छा। तब एंटीबायोटिक के कोर्स की आवश्यकता होगी। अच्छा। नहीं तो वायरल होता है बहुत सारे मामलों में, खासतौर पे बच्चों में। अच्छा। तो वहां पे हम लोगों को सिर्फ कुछ 5-7 दिन तक का प्रिकॉशंस लेने होंगे। 5-7 दिन में फिर वो अपने आप ठीक हो स्वस्थ हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं। आपने कहा गर्म पेय पदार्थ लें, लेकिन बच्चे आइसक्रीम खाने से नहीं मानते हैं, या कुछ लोग ठंडा पानी भी पीते हैं। इस वक्त ठंडा पानी और आइसक्रीम बंद कर देनी चाहिए? ये मौसम आपको फंसाने के लिए है, क्योंकि इस समय आपको मन होगा ठंडा पानी लेने का या आइसक्रीम लेने का, लेकिन यही वजह होगी जिस वजह से आप बीमार होंगे। अच्छा। तो जैसे गुलाबी ठंड हो गई है, अब आप बिल्कुल आइसक्रीम और ठंडे पानी से परहेज करें। छोटे बच्चों को तो बिल्कुल दूर रखें, और ये जरूरी है कि बड़े लोग जब ठंडा पानी आइसक्रीम नहीं लेंगे तभी उनको देख के बच्चे नहीं लेंगे जी, क्योंकि हम बच्चों को तो कहते हैं लेकिन खुद नहीं मानते हैं। तो मतलब हमें भी अपनी आदत बदलनी होगी। बच्चों की बात शुरू हुई है तो बच्चों को इस मौसम में एक और शिकायत होती है, उनकी नाक बंद हो जाती है। और जो थोड़े से समझदार बच्चे हैं वो तो ये बता देते हैं कि नाक बंद हो गई। जो छोटे बच्चे हैं, जब उनकी नाक बंद होती है तो उनको सांस लेने में दिक्कत होती है और उनको वो रोने लगते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं। ये नाक बंद होना एक आम समस्या है, बड़े भी इस समस्या से जूझते हैं। ये क्या है और किस तरह से बच्चों में अगर हो जाए तो इसको कैसे ठीक किया जाता है? जुकाम की वजह से हमारे नाक के अंदर की जो त्वचा होती है उसके अंदर सूजन आ जाती है। अच्छा। तो उस वजह से नाक बंद होने जैसा एहसास होता है, सांस लेने में तकलीफ होती है। उसके लिए तरीका, जो बड़े बच्चे हों वो गर्म पानी की भांप लें, थोड़ा गर्म पानी पी सकते हैं। कई बार आप टीवी में ऐड देखते हैं कि नाक में डालने की दवा है जिससे नाक फौरन खुल जाती है। उस तरह की दवाओं का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अच्छा। क्योंकि ये लंबे समय के लिए नुकसान कर सकती है। अच्छा। तो इसका बहुत अच्छा तरीका होता है कि उन्हीं तरह की दवाइयों में एक नमकीन पानी आता है, या आप घर में भी बना सकते हैं, पानी में थोड़ा नमक मिला के। अच्छा। और वो कुछ बूंदे नाक में डालें। अच्छा। तो उससे नाक की सूजन कम होगी और सांस लेने में आराम होगा। ये बड़े भी कर सकते हैं, बच्चे भी। तो ये जो दवाएं हैं नाक खोलने वाली, हम नाम तो नहीं ले सकते किसी दवा का यहाँ पर, लेकिन ये नुकसानदायक है। ये लंबे समय के लिए नुकसानदायक है। अगर आपको डॉक्टर ने लिखी है 5 से 7 दिन के लिए, वही देनी है, उससे ज्यादा नहीं देनी चाहिए। नहीं तो बार बार नाक बंद होने की समस्या होगी और आप इसके एडिक्ट हो जाएंगे, आदी हो जाते हैं लोग, आदत बन जाती है। अच्छा, अब क्या है कि जैसे नाक बंद होना एक बात है, नाक बहना भी बच्चों में शिकायत होती है और बच्चे परेशान होते हैं। मतलब जहां भी खड़े होते हैं उनको लगता है उनकी नाक साफ करते हैं बार बार, या उनके माता पिता साफ करते हैं। तो नाक बहना भी जुकाम का एक बहुत बड़ा लक्षण है। ये भी क्या इसका भी इलाज क्या कि इसी तरह का है कि नाक में थोड़ा सा कुछ डालना? हाँ, थोड़ा सा नमकीन पानी आप नाक में डालिए, बच्चे की नाक साफ रखिए, बहुत जोर से मत रगड़िए, नहीं तो खाल पे नुकसान होगा। वायरल बीमारी है, 5-7 दिन में ठीक हो जाएगी। उसके लिए बहुत ज्यादा दवाइयां देना या एंटीबायोटिक लोग दे देते हैं, नहीं देनी चाहिए। शरीर के इम्यून सिस्टम को या अंदरूनी लड़ने की ताकत को बढ़ाने के लिए हमें थोड़ी बीमारियां होना जरूरी हैं, इस तरह की वायरल। अच्छा। छोटे बच्चों को जब ये बीमारियां होती हैं तभी वो बड़े होके इन बीमारियों के खिलाफ लड़ पाते हैं, नहीं तो सारे बड़े लोग नाक बहाएंगे। जी, हमारे एक श्रोता है, बात करना चाह रहे हैं, उनका कॉल। हेलो। हेलो। हाँ जी, कौन बोल रहे हैं? ये हम महेंद्र बोल रहे हैं। हाँ महेंद्र, बोलिए। हम प्रश्न पूछना चाहेंगे। हाँ, पूछिए।
जैसे कि ये जो सर्दी जुकाम में ये वायरल फीवर हो जाता है, और अगर हम लोग साफ सफाई का भी ध्यान रखते हैं जी, तरह से, हाँ, तो फिर भी अगर हमें ऐसी समस्याएं होती हैं तो क्या कारण, क्या कमी हमारे खान पान में सुधारनी चाहिए जिससे कि ये बिल्कुल समस्याएं ना के बराबर हो जाएं? जी डॉक्टर साहब, अच्छा प्रश्न है कि अगर हम साफ सफाई से भी रहते हैं और तब भी हमें अगर कुछ हो जाती है प्रॉब्लम, तो क्या है इसका कारण, मुख्य कारण? देखिए, वायरस एक ऐसी बीमारी है जो कि फैलने से रोकने के लिए हमें जैसे साफ सफाई रखनी है, मैंने आपका कहा, अगर छींक रहा है कोई तो उसको अपने नाक को ढक के रखना चाहिए जी। अगर आप बीमार हैं तो ऐसी जगहों पे ना जाएं जहां बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ हो, ताकि आप बहुत लोगों को बीमार ना कर सकें। तो इसको रोकना अपने हाथ में। दूसरी चीज ये है कि ये बीमारियां ज्यादातर गंभीर रूप नहीं लेती हैं अगर हम संतुलित खान पान कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग जो है बहुत ज्यादा ठंडी चीजें उस समय ना लें, तो ये अपने आप ठीक होने लगती हैं। अच्छा। तो कोशिश करनी चाहिए कि सर्दी के मौसम है, हरी सब्जियां खूब आती हैं, हरी सब्जियां लें अपने डाइट में, और कुछ गर्म पदार्थ लें, पानी खूब पिएं। सर्दियों के मौसम में लोग चाय कॉफी के चक्कर में पानी कम कर देते हैं। पानी की मात्रा आपकी कम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि शरीर से पानी हमारे बहुत सारी बीमारियों को दूर करता है, और कोई भी बीमारी होने के दौरान पे शरीर में अगर पानी अच्छी मात्रा में है तो बीमारी ज्यादा बढ़ती नहीं है। जी। उसके अलावा बहुत ज्यादा घी, चिकनाई, तेल वाली चीजें खाना एकदम से ना शुरू कर दें, जो कि आपके पेट को खराब कर सकती है और बीमारी आप पकड़ सकते हैं। सोशल ईटिंग के टाइम में भी यही ध्यान रखना चाहिए कि प्लेट, सोशल ईटिंग मतलब पार्टीज वगैरह में, क्योंकि सर्दियों में ज्यादा पार्टियां होंगी, शादियां होंगी, सब होगा, भीड़ भाड़ होती है उस समय। तो थोड़ा उस समय में ध्यान रखना चाहिए कि साफ सफाई का हम ध्यान दे के साफ हाथों से खाना खाएं। भीड़ भाड़ की जगहों पे ज्यादातर हम लोग कभी हाथ नहीं धो पाते। बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर वो ध्यान रखेंगे तो बीमारियों से बच सकते हैं।